हिंदी सिनेमा में किसी धुन से इंस्पायर होकर गीत बनाना बड़ी आम सी बात है, और ये चलन कोई आज का नहीं है। फिल्मों के इब्तदाई दौर से लेकर आज तक इंस्पिरेशन के नाम पर कहीं ना कहीं म्यूजिक डायरेक्टर्स ने किसी धुन से मुतासिर होकर अपने गीत बनाए हैं। लेकिन हिंदी सिनेमा में ऐसा पहली बार हुआ था कि किसी फॉरेन बैंड ने पूरा का पूरा गीत यूज किया था। वो गीत था 1962 की फिल्म चाइना टाउन से। मजरू सुल्तानपुरी के बोल थे, संगीत रविशंकर शर्मा साहब का था, और उस गीत को अपनी आवाज देकर अमर बना दिया था मोहम्मद रफी साहब ने। गीत था बार बार देखो हजार बार देखो, और उस गीत के बारे में मैंने रविशंकर शर्मा साहब से कुछ पूछा था, आइए सुनते हैं। बार बार देखो मैं उसी के बारे में पूछने वाला था आपसे कि ऐसा शायद हिंदी सिनेमा जगत में पहली बार हुआ था कि किसी फॉरेन म्यूजिकल ट्रूप ने आपके गीत की धुन सीधा सीधा कॉपी कर ली थी। आपने बिल्कुल सही कहा। तो ये कैसे हुआ था? ये हुआ ये था कि मुझे एक दफा, मैं आपको बताऊं, मेरे शक्ति सामंत मेरे पड़ोसी जिनकी ये फिल्म थी चाइना टाउन, एक दिन ऐसे ही हम लोग अपने बरामदे, वो अपने बरामदे में थे, बैल्कनी में, मैं अपनी बैल्कनी में, तो कहने लगे भाई आपका एक लेटर आया है। मैंने, क्या लेटर है? तो मैं भिजवाता हूँ। तो मैंने उसमें पढ़ा, तो उसमें दिखा कि शक्ति साहब ने बताया, वैसे ही बताया, पर्सनली बताया कि कोई कंपनी आपका गाना लेना चाहती है और आपको रॉयल्टी देना चाहती है। मैंने कहा ठीक है। तो बाद में फिर रॉयल्टी है, उन्होंने लिख दिया कि भाई उसमें रवि साहब का म्यूजिक था, आप रॉयल्टी उनको भेजना चाहते हैं, डायरेक्ट मेरा एड्रेस दे दिया। तो वो गैलो रिकॉर्डिंग कंपनी एक थी, उसने काफ़ी दिन तक मुझे रॉयल्टी भेजी उसकी, कोई अंग्रेजी गाना उन्होंने बनाया उसके ऊपर और मुझे रॉयल्टी भेजते रहे। बार बार देखो हजार बार देखो के देखने की चीज है हमारा दिल रुबा टाले हो। इस गीत के बाद रफी साहब का गाया हुआ एक गीत ऐसा था जिसे दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में किसी फिल्म में, बैंड में या किसी कमर्शियल में इस्तेमाल किया गया। गीत था 1965 की फिल्म गुमनाम से। शैलेंद्र साहब के बोल थे, शंकर जयकिशन का संगीत और अमर आवाज थी मोहम्मद रफी साहब की आवाज। हरमन बेंजामिन पर फिल्माया गया ये गीत था जान पहचान हो। जान पहचान हो जीना आसान हो, जान पहचान हो जीना आसान हो, दिल को चुराने वालों आंख न चुराओ, नाम तो बताओ। इस गीत ने कहां कहां लोगों को इंस्पायर किया, चलिए देखते हैं। नंबर एक, 1994 में सैन फ्रांसिस्को बेस्ड अमेरिकन एक्सपेरिमेंटल इंडी रॉक बैंड द हेवनली टेन स्टेम्स ने इस्तेमाल किया। नंबर दो, 2001 में एक अमेरिकन कॉमेडी फिल्म रिलीज हुई थी, फिल्म का नाम था गोस्ट वर्ल्ड। जान पहचान हो जीना आसान हो, जान पहचान हो जीना आसान हो। नंबर तीन, 2010 में अमेरिकन सिंगर ओलिविया जीन ने एक कवर वर्जन रिलीज किया था। जान पहचान हो जीना आसान हो, जान पहचान हो जीना आसान हो, दिल को चुराने वालों आंख न चुराओ, नाम तो बताओ। 2011 में बियर ब्रांड हेनिकेन का कमर्शियल द डेट। जान पहचान हो जीना आसान हो, जान पहचान हो जीना आसान हो। नंबर पांच, 2012 के एक वीडियो गेम फार क्राई 4 के साउंड ट्रैक में। नंबर छह, 2012
रेमेडिएशन किया था हैनिकेन ने उनके कमर्शियल सेरेनेड में। डू यू लाइक राइडिंग बट द हॉर्सबैक राइडिंग इट्स सुपर एक्साइटिंग जायंट ऑस्ट्रिच राइडिंग। I know it is your fantasy to ride on a white horse, but that is so bourgeoisie. I hope you like riding, giant ostrich riding. It's no surprise, I'm super nice. Number 7. 2016 में सोमरविल मैसाचुसेट्स के एनसेम यानी एम्परर नॉर्टन स्टेशनरी मार्चिंग बैंड ने अपने बैंड में बजाया। हजार 2010 स्वीडन के एक्मन स्ट्रिप्ट्रिच के डांस शो डांसिंग हस के ट्रेलर में। यस, आई हैव इट, आई गॉट द विजन एंड आई गॉट द फंडिंग टू डू इट। यस, एंड ऑफ कोर्स इट स्टार्ट्स इन अ लाइन, इट ऑलवेज स्टार्ट्स इन अ लाइन। नंबर 9, 2017 कैप्टकाओ लेस फैनफोरिक्स एट जैम नो मैम सेल्वाडोर ब्राजील। जान पे चान हो जीना हासन हो